Hello friends, today we will discuss about the animal diversity. Let's start. एनिमल डाइवर्सिटी, ठीक है। एरिस्टोटल थे, फादर ऑफ जूलॉजी के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। इन्होंने एक बुक भी लिखी जिसका नाम था हिस्टोरिया एनिमेलियम, ठीक है। और इन्होंने एनिमल को क्या करा, दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ देयर नेचुरल सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस, ठीक है। अब आता है एनीमिया। एनीमिया एफ और एब्सेंट, जिनके पास एब्सेंट होता है आरबीसी का या ब्लड का एब्सेंट होता है, उसमें इनको किस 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 एनिमल को इंक्लूड करा, स्पॉन्ज को इंक्लूड करा, निडेरियंस को, मोलस्कास को, आर्थ्रोपोडास को और इकिनोडर्मेट्स को, ठीक है। अब बात आती है एनेमा, ठीक है। एनेमिया में क्या हुआ, आरबीसी का प्रेजेंट होना, यानी कि रेड ब्लड सेल का प्रेजेंट होना, इसमें इसने इंक्लूड करा ऑल वर्टिब्रेट। अब ऑल वर्टिब्रेट्स को भी इसने क्या करा कि भाई ये एक विविपेरस होते हैं और एक ओविपेरस होते हैं। विविपेरस में इसने किसको रखा, जो यंग वंस को क्या करते हैं, बर्थ देते हैं, ठीक है। और ओविपेरस में क्या रखा, जिन जो एग ले करते हैं, ठीक है। अब इनका एग्जाम्पल क्या रखा है इसने, ओविपेरस के एग्जाम्पल कौन होते हैं, एम्फीबियन हो गए, फिशिस हो गए, एव्स हो गए और रेप्टाइल्स हो गए, ठीक है। और विविपेरस में कौन होते हैं, मेमल्स आते हैं, वेल आती है, ठीक है, और हुमेन आता है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या होता है, एक प्लेटिपस एक एनिमल होता है जो कि मेमल है, वो क्या होता है, ओविपेरस होता है। हालांकि इसको क्या होना चाहिए था, विविपेरस होना चाहिए था, बट पाया कैसे जाता है, ओवी। अब हम इंपॉर्टेंट फाइलम को देखते हैं, ठीक है। स्टार्ट होता है प्रोटोजोआ से, फिर पोरीफेरा, फिर सिलेंट्रेट, और सिलेंट्रेट को निडेरियंस के नाम से भी जाना जाता है, टीनोफोरा। फिफ्थ नंबर का कौन सा होता है, प्लेटी हेलमेंट्स होते हैं जिसमें वॉर्म्स आती हैं, नेमेटोड होते हैं जिसको एस्के हेलिमेंथिस के नाम से भी जाना जाता है। सेवंथ बार आता है एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा होता है, और फिर मोलस्का आता है 9th नंबर पे। और 10 नंबर पे कौन आता है, इकिनोडर्मेट्स आ जाते हैं, ठीक है। फिर 11th पर आता है आपका हेमिकोडेटा, फिर आता है कोडेटा। और जो इसका ऑर्डर है वो भी ऐसा ही है, ठीक है। यानी कि जैसे जैसे प्रोटोजोआ से कोडेटा की ओर जाएंगे, कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी। सबसे पहले देखते हैं हम प्रोटोजोआ कौन होते हैं। प्रोटोजोआ होते हैं जिनके पास सिंगल सेल बॉडी एनिमल, कौन से यूकोरियोट थे, सिंगल सेल बॉडी एनिमल थे, ठीक है। इनके पास एक ही सेल होती है, क्या होती है, एक ही सेल होती है, और उसी सेल में सारे वर्क जो परफॉर्म करे जाते हैं वो एक सेल से ही कर लिए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल होगा अमीबा, पैरामीशियम, जुगलिना, ठीक है। जो इसमें एग्जाम्पल लिखे हुए हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बच्चे को यह एग्जाम्पल तो एटलीस्ट पता ही होना चाहिए कि भाई प्रोटोजोआ में कौन आता है, पोरीफेरा में कौन आता है, इसमें कौन किस में आता है, ठीक। ये तो बिल्कुल कॉमन वाले एग्जाम्पल हैं, ये तो जरूर प्रेजेंट होना ही, पता ही होना चाहिए, ठीक है। अब बात आती है पोरीफेरा। पोरीफेरा में कौन होते हैं, मल्टी सेलुलर एनिमल को इंक्लूड कर लिया जाता है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल दे दिया हमने, स्पॉन्ज होते हैं, इसके क्या होते हैं, एक स्पॉन्ज टाइप के होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं निडेरियन। निडेरियन कौन कौन होते हैं, निडेरियम कौन आता है, हाइड्रा आता है, जेलीफिश आती है। ये क्या करते हैं, पोलिप से मेडुसा बनाते हैं और मेडुसा से पोलिस बनाते हैं, ठीक है। पोलीमॉर्फिक फॉर्म प्रेजेंट होती है इनके पास, ठीक है। अब बात करते हैं टीनोफेरा। टीनोफेरा एक माइनर फाइलम है, याद रखना कई बार एग्जाम में पूछा जाता है विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ माइनर फाइलम, तो वो कौन सा है, टीनोफोरा है। इसमें आता है प्लेरोब्रेंकिया आता है, ठीक है। अब बात आती है प्लेटी हेलमेंट्स। प्लेटी हेलमेंट्स में कौन कौन इंक्लूड करे जाते हैं, टेनिया, फेसियोला, टेपवॉर्म, हुकवॉर्म, ठीक है। ये ज्यादा करके क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं, पैरासाइट होते हैं, इसी वजह से इनके पास क्या होता है, इनका जो माउथ होता है हुक टाइप का, टेपवॉर्म होता है, बिल्कुल अटैचमेंट के लिए होता है, ठीक है। अब बात करते हैं नेमेटोड की। नेमेटोड में कौन आता है, राउंड वॉर्म आती है, एस्कैरिसिस आती है, लोआ लोआ, ये सारे किस में आ जाते हैं, नेमेटोड में आ जाते हैं। ये इसमें सबसे ज्यादा क्या होते हैं, डिजीज होती है, इसमें क्या होती हैं, डिजीज फैलाते हैं ये सारे, ठीक है। अब बात आती है एनिलिडा की। किसकी बात आती है भाई, एनिलिडा। एनिलिडा में कौन कौन आते हैं, अर्थवॉर्म आता है आपका, नेरिस आता है आपका, हिरुडिनेरिया ना आता है आपका, जिसे हम लीच बोलते हैं। जब पानी में देखोगे ना कोई फिशिंग वगैरह करने जाता है तो उसके जहां पर कोई चोट लगी होती है वहां पर एक लीच आकर चिपक जाती है, ठीक है। वो क्या करती है, ब्लड सकिंग लीच होती है, वो ब्लड सक करती है, ठीक है। अब बात करते हैं आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा हम इंक्लूड करते हैं, इंसेक्ट हो गए, स्पाइडर्स हो गए, फ्लाइज हो गई, टिक्स हो गए, डेफनिया आ गया, क्रेब आ गया, ल्यूमुलस हो गया, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, किसके एग्जांपल हैं भाई, आर्थ्रोपोडास के एग्जांपल हैं। अब बात करते हैं मोलस्का। मोलस्का में कौन आता है, मोलस्का का नाम सुनते ही आपको दिमाग में आना चाहिए कि भाई इसमें ऑक्टोपस भी होगा, इसमें पिला भी होगा, सेपिया भी होगा, जिससे कटल फिश का नाम जाना जाता है। नाम की फिश है बट ये क्या है, फॉल्स फिश है, क्या है ये सारी, फॉल्स फिश होती हैं, ठीक है। और जैसे हम इनके पूरे डीप एग्जांपल देखेंगे, क्लासिफिकेशन भी करेंगे आगे, ठीक है। अब बात करते हैं इकिनोडर्मेटा। जैसे इकिनोडर्मेटा का नाम सुनते हो आपके दिमाग में आना चाहिए क्या, स्टारफिश, सी अर्चिन, ठीक है, सी कुकुम्बर, सी लिली, ठीक है। तो ये सारे एग्जांपल आपके दिमाग में आने चाहिए भाई, इस फाइलम में ये होते हैं, ठीक है। अब आता है हेमिकोडेटा। हेमिकोडेटा में एकदम से पता होना चाहिए, एक्रोन वॉर्म आती है, ठीक है, जिसे हम ब्लेनोग्लोनसस के नाम से भी जाने जाते हैं, जो कि इसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है। अब आता है कोडेट्स। कोडेटा में क्या आता है, सबसे पहले आता है फिशिस। कौन आता है भाई, फिशिस आते हैं, ठीक है। कौन आते हैं, फिशिस आते हैं। और फिर इसमें टेट्रापोड्स में आते हैं, जिसमें आपके फ्रॉग आएंगे, रेप्टाइल्स आएंगी, एव्स आएंगे और मेमल्स आएंगे। अब इनको हम देखते हैं किस तरीके।
सभी एनिमल का नाम याद रहे, इसीलिए हमने क्या करा, इनको क्लासिफाई करा, ठीक है, ताकि जिन जिन एनिमल के पास सिमिलरिटी थी उनको एक क्लास में रख दो, जिन एनिमल के पास दूसरी सिमिलरिटी उनको दूसरे एनिमल के साथ रख दो, ताकि इनको इजीली आइडेंटिफिकेशन करा जा सके, इनका नोमेनक्लेचर करा जा सके, ठीक। इसलिए हमने क्या करा, क्लासिफिकेशन स्टार्ट कर दिया, ठीक है। पहली फर्स्ट जो क्लास करी हमने ऑन द बेसिस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पर करी, ठीक है, जिसमें क्या होता है, कुछ पे सेल होती हैं, सेल से क्या मिलकर बनता है, टिश्यू बनता है, टिश्यू से मिलकर क्या बनता है भाई, ऑर्गन सिस्टम लेवल का फॉर्मेशन होता है, यानी कि जिनके पास सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन होगा, ठीक है, वो क्या कहलाएंगे, सेलुलर टाइप के कहलाएंगे, ठीक है, वो होते हैं फर्स्ट पोरिफेरेंस होते हैं, ठीक है। अब आता है टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन, दो के पास प्रेजेंट होता है, इसको याद रख लो C2 के नाम से, ठीक है, यानी कि निडेरियंस और टिनोफोरा के पास क्या होता है, टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है। अब ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन कहां पर होता है, ऑर्गन लेवल का और ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है कहां, प्लेटीहेल्मेंट्स से ऑनवर्ड, यानी प्लेटीहेल्मेंट्स और उससे आने वाले फाइलम, ठीक है, जितना अभी हमने शुरू में देखा। अब बात आती है, कई बार यही पूछा जाता है, लूज सेल एग्रीगेशन क्या होता है, लूज सेल एग्रीगेशन कहां प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये क्या होता है, एक स्मॉल डिवीजन ऑफ लेबर के नाम से जाना जाता है, ये किस में पाया जाता है, पोरिफेरेंस पे पाया जाता है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। अब आता है कि भाई टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, जिसमें सेल का क्या होता है, ग्रुप होता है और फॉर्म करते हैं टिश्यू, ठीक है, ये पाया जा रहा है आपका निडेरियन और टिनोफोरस में पाए जा रहे हैं, ठीक है। अब बात आती है ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन, तो हमने देखा ही है कि सारे में पाया जाएगा, प्लेटीहेल्मेंथ से लेके एस के हेलिमेंथेड, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इक्विनोडर्मेटा, इन सब में क्या पाया जाएगा आपको, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाएगा। प्लेटीहेल्मेंथ्स में कहते हैं कि ऑर्गन लेवल है या ऑर्गन सिस्टम लेवल है, ठीक है, ऑप्शन में देखना ऑर्गन लेवल आ जाए, ऑर्गन लेवल लगा देना, अगर ऑर्गन लेवल नहीं मिल रहा है तो ऑर्गन सिस्टम लेवल प्रेजेंट है, इसका मतलब ऑर्गन सिस्टम लेवल भी प्रेजेंट होता है इसमें, ठीक है, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ओके। अब सेकंड आता है हमारा क्या, ऑन द बेसिस ऑफ किसके, जर्म लेयर के बेसिस पे हमने क्या करा, क्लासिफाई करा डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन है या फिर ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन है। अब याद रखने के लिए क्या है, डिप्लोब्लास्टिक मतलब दो, यानी कि जैसे हाइड्रा है, जेलीफिश है या टिनोफोरा है, ठीक है, इन फर्स्ट के टू में क्या होता है, मतलब जिनके पास क्या होती है, दो एम्ब्रियोनिक लेयर्स होती हैं, ठीक है, एक्टोडर्म होती है और एंडोडर्म होती है, यानी कि आउटर वाली एक्टोडर्म है और अंदर वाली एंडोडर्म से ओरिजिन होता है, उसे कहा हमने डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन। और ये किस में पाया जाता है, याद रख लो, एक तो सिलेंट्रेटा यानी कि सीटू में पाया जाता है, सिलेंट्रेटा और टिनोफोरा दो में पाया जाता है, ठीक है। अब बातें हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन किस में पाया जाता है, जितने T4 ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है, तीन के बाद जितने भी हैं, ठीक है, प्लेटी हेलमेंथ से ऑनवर्ड, जितने भी प्लेटी हेलमेंथ से ऑनवर्ड हैं, चाहे एस के हेलमेंथ, एनेमेटोड, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, ये मोलस्का, सब में क्या पाया जाएगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन होगा, ठीक है, याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है भाई। शुरू में दो में टिनोफोरा और सिलेंट्रेट में क्या पाया जाता है, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन देखा हमने, और ट्रिप्लोब्लास्टिक किसमें देखा, रेस्ट सब में, यानी कि प्लेटी हेलमेंथ से ऑनवर्ड जितने भी उससे आने वाले हैं, इसमें क्या हो जाता है। अब देखो क्या होता है इसमें, यानी कि हमें पता है कि एक्टोडर्म आउटर मोस्ट लेयर बनाती है और एंडोडर्म इनर मोस्ट लेयर बनाती है, तो मीजोडर्म आ जाती है, क्या आ जाती है भाई, मीजोडर्म आ जाती है, यानी एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में एक और लेयर प्रेजेंट होता है जिसे कहा जाता है मीजोडर्म, किसमें देखने को मिलती है, प्लेटी हेलमेंथ से ऑनवर्ड, क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटी होती जा रही है, जैसे जैसे कॉम्प्लेक्सिटी हो रही है ना भाई, ठीक है। अब देखते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सिमेट्री पर, ठीक है। अब पहला आता है एसिमेट्रिकल, जिसको जो पाया जाता है स्पॉन्ज में देखने को मिलता है, क्योंकि इनके पास कोई पैटर्न नहीं होता है, ठीक है। रेडियल सिमेट्री मतलब होता है कि कहीं से भी प्लान पास करो इक्वल हाफ में डिवाइड कर देगा, ये किस में पाया जाता है, C2E में। C2E फॉर्मूला याद रखो इसे, कि सिलेंट्रेट में पाया जाता है और टिनोफोरम पाया जाता है, इक्विनोडर्मेटा के अडल्ट में पाया जाता है, ठीक है। व्हेन एनी प्लान पासिंग थ्रू दियर सेंट्रल एक्सिस, जब हम इससे सेंट्रल एक्सिस से कोई प्लान पास करते हैं तो इक्वल हाफ में बांट देता है, चाहे कहीं से भी पास कर लो, ठीक है, ये बॉल है, ठीक है, इसको कैसे भी काट सकते हैं हम, तो इक्वल पार्ट में ही डिवाइड होगी, ठीक है। बायलैटरल सिमेट्री का मतलब यह होता है कि जब हम इससे काटेंगे तो दो इक्वल हाफ में जब ही बटेगा, सिर्फ एक प्लेन है, कैसा, एक प्लेन ही इसको दो इक्वल हाफ में बांट सकता है, मोर देन वन नहीं बांटेंगे इसे, ठीक है। तो लार्वा ऑफ इक्विनोडर्मेटा में प्रेजेंट होता है और बाकी जितने भी फाइलम है सब में क्या पाया जाता है, बायलैटरल सिमेट्री पाया जाता है, एक्सेप्ट C2E मतलब सिलेंट्रेट और टिनोफोरा में और इक्विनोडर्मेटा के अडल्ट में मिलता है आपको रेडियल सिमेट्री, ठीक है, याद रहेगा। अब बात करते हैं आगे की, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ सर्कुलर सिस्टम, हमने इसको सर्कुलेटरी सिस्टम के बेस पर भी क्लासिफाई करा एनिमल्स को, ठीक है, कुछ में ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम पाया गया और कुछ में क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाएगा, ठीक है, और कुछ में एब्सेंट था, जो बिफोर एनिलिडा से बिफोर वाले फाइलम थे, जैसे कि आपके पता है आपको कौन कौन से एनिलिडा से पहले वाले, ठीक है, उनमें सब में एब्सेंट होगा, सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होगा, एब्सेंट होगा, ठीक है। यानी कि अगर
ओपन टाइप का मतलब ये होता है नो ब्लड वेसल प्रेजेंट, कोई ब्लड वेसल प्रेजेंट नहीं होगी, ब्लड फ्लो होगा इन साइनस में, ठीक है, और डायरेक्टली बात कर देगा, ऑर्गन्स को हिला डालेगा डायरेक्टली, ठीक है। तो जैसे कि आर्थ्रोपोडा और हेमिकोडेट में ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलता है। अब क्लोज टाइप का क्या होता है भाई, फर्स्ट टाइम किसमें देखा गया था ब्लड सर्कुलेशन, किसमें देखा गया, हमने देखा एनिलिडा के अंदर, ठीक है। फर्स्ट टाइम किसमें देखा, एनिलिडा के अंदर देखा, ठीक है, और उसके बाद मोलस्का में देखा, कोडेट में देखा, ठीक है। इसमें सब था क्लोज टाइप का। इसका मतलब ये था कि यहां पर जो ब्लड फ्लो होगा वो आर्टरी और वीन में फ्लो होगा, ठीक है। हमने फिर एनिमल्स को क्लासिफाई करा ऑन द बेसिस ऑफ देयर सेगमेंटेशन। यहां पर क्या होता है, ट्रू सेगमेंट प्रेजेंट होते हैं। ट्रू सेगमेंट का मतलब क्या होता है कि बॉडी को इंटरनली और एक्सटर्नली डिवाइड कर देते हैं छोटे छोटे सेगमेंट्स में, ठीक है। अब बात करते हैं ए टू सी एस, मतलब क्या होता है, इस फॉर्मूले को याद रख लो, इनमें ही सिर्फ क्या मिलेगा आपको, ए टू सी एस में ही आपको सेगमेंटेशन देखने को मिलेगा और कहीं देखने को मिलेगा। ए टू मतलब क्या है, एनिलिडा और अर्थ्रोपोडा, ठीक है। सी मतलब क्या है, कोडेटा, जितने भी कोडेट हैं उसमें सेगमेंटेशन, एस फॉर सेगमेंटेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। ए टू सी से याद रखो, सेगमेंटेशन में मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं सीलोम की, ठीक है। सीलोम में हमारे पास सबसे पहला आता है एसिलोमेट, ठीक है। एसिलोमेट मतलब नो बॉडी कैविटी प्रेजेंट, कोई बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती, प्लेटीहेल्मिन्थ और उससे पहले वाले फाइलम हो गए, ठीक है। अब आते हैं सूडोसिलोमेट, सूडो मतलब फॉल्स, ठीक है, सीलोम यानी कि फॉल्स बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है, ठीक है। नेमेटोड फॉर्मिंग द बॉडी कैविटी, ठीक है, फ्रॉम द ब्लास्टोसील, कहां से बॉडी कैविटी कहां से बनती है, ब्लास्टोसील से बनती है। बट बॉडी कैविटी को क्या होता है, नॉट लाइन बाय द मीजोडर्म, और मीजोडर्म से वो लाइन नहीं होती है, ठीक है। और ये बॉडी कैविटी क्या होती है, प्रेजेंट होती है बॉडी वाल और गट वाल के बीच में प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब बात करते हैं ट्रू सिलोमेट। ट्रू सिलोमेट वो एनिमल होंगे जैसे एनिलिडा से ऑनवर्ड वाले एनिलिडा और उससे आगे वाले फाइलम, ठीक है। यहां पर क्या होगा, कंप्लीट लाइनिंग प्रेजेंट होगी किसकी, पेरिटोनियम की, जो कि ड्राइव होती है कहां से, मीजोडर्म से। इसीलिए बोला जाता है कि बॉडी कैविटी लाइन बाय द मीजोडर्म इन ट्रू सिलोमेट कहलाएंगे वो, ठीक है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट वाले की, सीलोम डिवीजन, ठीक है। इसमें क्या होता है, प्रोटोस्टोम आते हैं और ड्यूटेरोस्टोम आते हैं। प्रोटोस्टोम मतलब फर्स्ट क्या होता है, माउथ का फॉर्मेशन होता है फ्रॉम द ब्लास्टोपोर्स होता है, ठीक है। ये देखने को मिलता है हमें ऑल इनवर्टिब्रेट में एक्सेप्ट द इकिनोडर्मेट, ठीक है। अब इसमें जो सीलोम होता है वो कैसा होता है, सकिजोसिलस टाइप का होता है। अब बात करते हैं ड्यूटेरोस्टोम्स की। ड्यूटेरोस्टोम में क्या होता है, माउथ का फॉर्मेशन होता है सेकेंड टाइम में, ठीक है। अब फर्स्ट क्या बनेगा, फिर इसका एनएस का फॉर्मेशन होता है फ्रॉम द ब्लास्टोपोर्स है, और माउथ का फॉर्मेशन होता है अदर देन ब्लास्टोपोर ओपनिंग थे, ठीक है। अब बात आती है इसमें एग्जांपल कौन होते हैं, एक तो इकोनोडर्मेटा हो जाते हैं और सेकंड वाले कोडेट हो जाते हैं, ठीक है। और इसमें जो सीलोम होता है वो कैसा होता है, इंटेरोसिलस टाइप का होता है, ठीक है। अब इसमें ये बोला जाता है, इवोल्यूशनरी ट्रेंड में कहा जाता है इकोनोडर्मेटा, व्हाई इकोनोडर्मेटा आर मोर सिमिलर टुवर्ड्स द कोडेट, इसी वजह से होते हैं, ठीक है। अब समझ में आ गया नहीं आ गई, क्योंकि उनमें डिटोरिस्टोम भी सेम पाया जा रहा है और इंटेरोसिलस भी सेम पाया जाता है, जैसे कि कोडेट में यानी कि ह्यूमन में होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ऑन द बेसिस ऑफ नोटोकोड, ठीक है। हमने क्लासिफाई करा ऑन द बेसिस ऑफ नोटोकोड। कुछ ऐसा होता है नॉन कोडेड जिनके पास नोटोकोड नहीं होती, विदाउट नोटोकोड एनिमल्स होते हैं, ठीक है। और एक होते हैं कोडेड जिनके पास क्या होता है, नोटोकोड प्रेजेंट होता है, जिन्हें कहा जाता है वर्टिब्रेट भी बोला जाता है। कुछ ऐसे मॉडल ऑर्गेनिज्म भी हैं जिनको हम देखते हैं, ठीक है। कौन कौन से मॉडल ऑर्गेनिज्म हैं जो आजकल लेबोरेटरी में यूज करे जाते हैं। इनवर्टिब्रेट में एग्जाम्पल आ जाता है, विच ऑफ द फ्लोइंग इज ए इनवर्टिब्रेट मॉडल ऑर्गेनिज्म है, यानी वर्टिब्रेट मॉडल ऑर्गेनिज्म है। तो जैसे फ्रूट फ्लाई है जिसे नाम ड्रोसोफिला भी नाम जाता है, डेफनिया है, डेफनिया किसमें आता है, आर्थ्रोपोड्स में आ जाता है। नेमेटोड है जिसे सी एलिगेंस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब बात है वर्टिब्रेट में कौन आ जाता है, जैसे रेट है, माउस है, मंकी है, रेबिट है और चिंपैंजीन वगैरह है, ठीक है। जेब्राफिश है, जीनोपस, जीनोपस मतलब फ्रॉग होता है, ठीक है। ये भी कई बार पूछा गया। और प्लांट में कौन सा ऐसा मॉडल ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है एरोबिडोप्सिस, क्या नाम है इसका, एरोबिडोप्सिस, ठीक है। अब आता है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में कौन आता है, इकोलाई आ जाता है, और इसमें सैक्रोमाइसिटी सर्विसेज आ जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। ओके बाय।